सो हे यार गाइस व्हाट्सअप, वेलकम बैक टू द अनदर न्यू मिनी व्लॉग मतलब शॉर्ट्स। सो आज मैं आपको हमारी R15 V3 का आइडियल साउंड सुनाऊंगा। आई थिंक गाड़ी गियर में है। सो नाउ हमारी गाड़ी न्यूट्रल हो चुकी है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसकी आइडियल साउंड होती है। देख रहे हो कितनी बेसी आ रही है इसकी साउंड।